कुछ ऐसे एनिमल्स जिनके साथ नेचर ने एक गंदा मजाक कर दिया। पहला है ये टर्टल। दरअसल ये अपनी लंबी नेक और स्ट्रॉन्ग जबड़े के कारण टर्टल कुछ भी आसानी से खा सकता है और मजबूत चीज को भी एक ही बाइट से तोड़ सकता है। इसकी बॉडी का ऊपरी भाग भी काफी मजबूत सेल से बने होने के कारण बुलेट प्रूफ होता है और 1500 PSI का प्रेशर आसानी से झेल सकता है। पर इसी सेल के कारण इसको बहुत ज्यादा नुकसान भी होता है, क्योंकि अगर यह एक बार भी गलती से उल्टा हो गया तो यह बिना किसी इंसान की हेल्प के अपने आप सीधा हो ही नहीं सकता। वैसे ही पड़ा पड़ा भूखा प्यासा मर जाता है। और इस एंटी मैटर नाम के जीव का दुख सुनकर तो आप खुद भी रोने लगोगे, क्योंकि नेचर ने इसका मुंह इतना लंबा बनाया है कि ये कुछ भी आसानी से नहीं खा सकता और इसके वेट के कारण इसे सारा दिन अपनी नेक को झुकाकर ही रखना पड़ता है। ऐसे ही और फैक्ट्स जानने के लिए हमें फॉलो करें।